यहाँ पे रिद्धिमा पानी पी रही है, साथ में अपना स्टिक भी लेके आई है, डॉग बर्ड भी लेके घूम रही है, और यहाँ पे अपना डुग्गू को भी सुला रखा, कह रही बंद कर दो इसे, सोने दो। निन्नू करनी है इसने। ओके गाइस, थोड़ी देर इसके संग बैठ जाती हूँ, खेलती हूँ, क्योंकि काम तो ज़िंदगी भर का लगा हुआ है। अगर हम बच्चे को 2 मिनट टाइम ना दें तो बेकार है ना, क्योंकि ये काम तो ज़िंदगी भर रहेगा। लेकिन जो एक बच्चे का बचपना है वो दोबारा लौट के नहीं आएगा ना। ये बड़ी हो जाएगी, फिर बच्ची जो क्या रहेगी, तो ऐसे जो ये खेलेगी। तो अभी जो टाइम अपने बच्चों के साथ स्पेंड करिए, जैसे मैं करती हूँ। ओके बेबी, हम खेलते हैं गेम। क्या करूँ मैं भी इसे? आप भी हो सके तो अपने बच्चों के संग खेलिए, टाइम स्पेंड करिए, क्योंकि ये बचपन वापस नहीं आएगा, और उसी बचपन में आप भी अपने बचपन को जिए। चलो इसको बाय बोलो। बाय। दिन में आओगे ना आप? ये स्कूल जाने लग गई है, इसे मैं छोड़ के आती हूँ आंगनबाड़ी। ठीक है बोतल। बाय करो गाइस। बाय बाय। इससे क्या करूँ? इससे मारो? अब बताओ, ये कह रही कि इससे डंडे से मेरी जीभ में मारो, ये खांसी से को कहो मता करके, और करो, फिर मारती हूँ। भागो यहाँ से, अब मत आना, ठीक है? ओके आ जाओ। ठीक हो गया, अब नहीं आएगी। हाँ गाइस, इससे उल्टी हो रही, कुछ ऐसा घरेलू उपाय बताइए जिससे कि इसे उल्टी ना हो करके। इसके लिए मैं क्या करूं, मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है। दवाई भी खिला रही हूँ, समझ में नहीं आ रहा है। दवाई लेके आई तो आप लोग बताइए कमेंट करके कि इसे उल्टियाँ हो रही है तो मैं उसके लिए क्या करूँ करके। हाँ बेटा जी। अच्छा, जीभ से खून क्यों आ रही करके? हाँ तो अब क्या करोगे बताओ इस बच्ची के लिए? तुम डंडा क्यों आई? नहीं मारता है, मैं अपनी भाव को कैसे मार दूंगी यार? मैं क्यों मारूं अपनी भाव को? मैं से कह रही मेरी जीभ को क्या करूं? क्या कहना बताओ है? क्या कहना है जीभ से? मैं चलो आपको काली मिर्च और वो देती हूँ, शहद है। अच्छा, धीरू दिख रहा है उसमें? अच्छा, हरिया भी दिख रहा है। अच्छा, और कौन दिख रहा है? धीरू। क्या कहते हैं, अब वो चॉकलेट भी मत खाना। हाँ नहीं। डाली डाली फूलों की तुझको बुलाए रे मुसाफिर मेरे उत्तराखंड में। बादलों की ओर के ओढ़नी वादियां गीत सुनाए मीठे मीठे मेरे उत्तराखंड में। अंदर इसी के अंदर होता है, ठीक है? हाँ। तो प्लीज हाथ जोड़ के बोलो, प्लीज मेरी मम्मा के चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट एंड हाथ जोड़ो शेयर करे। थैंक यू।